सर जैसे जब कोई बच्चे नए नए कंपटीशन एग्जाम की तैयारी की दुनिया में आते हैं तो सर उनको शुरुआत मतलब कैसे करनी चाहिए? सबसे पहले तो ये है कि टारगेट जो है एक होना चाहिए सभी बच्चों का, कि मान लीजिए कि अगर कोई बच्चा किसी भी एसएससी, रेलवे या बैंक या किसी भी परीक्षा में आ रहा है तो उसका एक टारगेट होना चाहिए कि मैं एसएससी में आ रहा हूँ तो हम सीजीएल की इस पोस्ट के लिए हम तैयारी करेंगे, या रेलवे में आ रहे हैं तो रेलवे के एनटीपीसी के इस पोस्ट के लिए टारगेट करेंगे। तो जब हमें एक दिखता है ना कि हमें स्टेशन मास्टर बनना है या हमें एक्साइज का इंस्पेक्टर बनना है, इस तरीके की चीज़ों को लेकर तो थोड़ा सा राह आसान लगती है, क्या मैं कर सकता हूँ, या हम उस तरीके के इंटरव्यू देखते हैं तो हम कर पाते हैं। तो एक टारगेट लेकर आइए और अपने उस हिसाब से पढ़ाई में ईमानदारी दिखाइए, सफलता मिलेगी।